ये है पटना सिटी का वो इलाका जिसे लोग मछट्टे के नाम से जानते हैं। यहाँ पर हमेशा जाम लगा रहता है और यहाँ पर प्रयागराज कॉम्प्लेक्स के ठीक अपोजिट एक मिलने वाला है नाज मार्केट, जहाँ अंदर में आपको मिलेगा रैपिड स्टोर। जी हाँ, आज हमारे पास आ गया Realme 3i। इसका हमें बैटरी रिप्लेस करना है क्योंकि इसका बैटरी फुल गया था। तो चलिए करते हैं इसका बैटरी रिप्लेस। तो स्वागत है आपका हमारे द रैपिड स्टोर में। बताएं हम आपके सेवा में क्या कर सकते हैं। हमारे यहाँ पिकअप एंड ड्रॉप सर्विस के थ्रू भी रिपेयरिंग किया जाता है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। आप अपना फ़ोन घर बैठे ज़रूर बनवा सकते हैं। इस फ़ोन में लग रही है ओरिजिनल बैटरी, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर आप भी अपना फ़ोन घर बैठे बनवाना चाहते हैं तो ज़रूर डीएम करें द रैपिड स्टोर को। योर सेटिस्फैक्शन इज़ आवर फर्स्ट प्रायोरिटी। ये फ़ोन बन के हो गया तैयार, अब ये जाएगा कस्टमर के पास। थैंक यू सो मच।